दोस्तों इस प्रोडक्ट के रिलेटेड और थोड़े से प्रोडक्ट्स मैं ऐड कर चुका हूं, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर हाईलाइट हो रहा है प्रोडक्ट्स बोलकर, आप वहां पर जाके क्लिक करिए, आपको टोटली प्रोडक्ट का लिस्ट आ जाएगी, आप जाके वहां से डायरेक्टली परचेस कर ले सकते हैं। आप डेफिनेटली चेकआउट कर लीजिए, ये प्रोडक्ट के रिलेटेड और थोड़े से प्रोडक्ट्स ऐड कर चुका हूं मैं। और इसका मेनली क्या है बोले तो आपको शॉर्टकट तरीके से मैं पूरा रिसर्च करने के बाद में ये प्रोडक्ट टैग करता हूँ, तो आप डेफिनेटली जाके चेकआउट करिए। चलिए, थैंक यू।